अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, की हाल चाल है दोस्तों। पिजन क्लब से आलकोट विस्तान खुश आमदीद दोस्तों। माशाल्लाह तकरीबन कोई 12-13 पट्ठियाँ पट्ठे ने, बच्चे ने, पट्ठियाँ पट्ठे ने, विच कुछ बच्चे ने कुछ पट्ठियाँ पट्ठे ने, मतलब एंड एंड वाली कली दे उत्ते होणगे, ज़्यादा वड्डे नहीं ने। ठीक है, तकरीबन कोई 12 या 13 पीस होने ने। जरा कोई भरा इंटरस्टिड हो मेरे नाल राबता कर ले, ज़्यादा विच बच्चे ही होणगे। जरा कोई भरा इंटरस्टिड हो मेरे नाल राबता कर ले। जरा कोई भरा वसाख जेठ की तैयारी करता पाया उस भरा से माशाल्लाह अच्छे पट्ठियाँ पट्ठे ने, क्योंकि चेतर आस्ते नहीं ने, वड्डे कलियां आह्ले बच्चे।